ये है मिलाने का निंजा तरीका। जब आपका कढ़ाई ना भर गया हो और जब आप चिकन का ये इतना बड़ा बड़ा पीस लाए हो, पूरा होल लेग पीस, तो इसको पकाना बहुत ही पैसेंस के साथ होता है और इसको अच्छे से पकाना। तो हमारी ग्रेवी जो है उसमें अब ये थोड़ी देर तक पकेगा। इसको हम लोग ढक देंगे 10 मिनट के लिए।